खास बात तेरे यारा मैं तू खुद है जिनके दम पे कन रील में गुंडे देखे से मखरियल में गुंडे हमसे। अरे बात मान मेरी टाकी देगा तोड़ महकमा लाठी लुकदा हंडा तू तेरे साथी जान गवानी ओ जागी। अरे ओए सेठ क्या यारा ने करते काट लिया साड़ा ने वर्निंग रिश्तेदारा ने कुणबा घानी हो जागी। और मेरे सारे सैल बाद हलक तक तार देवेंगे आखिर करते हंडेंगे पंचायत रोड कहानी हो जागी। तू मान किसे की दाव नहीं तू खुद में दाता हो रहा से। अरे मेरा काफिला जान मेरी तेरे काम ते ज्यादा हो रहा से। आगे लगे चले थे तेरे पाछे मित्र खास चले। मेरा एक ही सारा काफी से ये कहने का पहला नाश करे। तेरी गेल कंप्यूटर उतर करते हांडो सो कर तू तेरे सारे लाता के तुम भूत रे मुंह की कहानी हो जागी। अरे ओए सेठ क्या यारा ने करते काट लिया साड़ा ने वर्निंग रिश्तेदारा ने कुणबा घानी हो जागी। और मेरे सारे सैल बाद हलक तक तार देवेंगे आखिर करते हंडेंगे पंचायत रोड कहानी हो जागी। दिल्ली गुड़गांव में बात रगड़ तेरा सारे किस्सा चले से। किते नाम चले किते पहुंच मेरी किते मोटा पैसा चले से। किते नरवाई किते सख्ताई तू जाने काम कठाना रे। सारी राहुल जाने से नुए ना नाम मुआना से। और रात लगा तो समाई क्यों तने सबकी नींद उठाई तन्ने मुक्ति आली राही मुश्किल पानी हो जागी। अरे ओए सेठ क्या यारा ने करते काट लिया साड़ा ने वर्निंग रिश्तेदारा ने कुणबा घानी हो जागी। और मेरे सारे सैल बाद हलक तक तार देवेंगे आखिर करते हंडेंगे पंचायत रोड कहानी हो जागी। बिना म्यूजिक ओ बड़े बड़े बदमाशा की तेरे ऊपर झाड़ बढ़े से रे। ये के मेरा घंटा पाड़ेंगे मेरे तक खुद काल टले सरे। ओ एक शेर ने दापण तही है कितड़ चाल चले से रे। तरकीब बतेरी लावे से पर किसी दाल गले से। ये तेरी पढ़ के मौत नाच रे से। अरे कुछ ना टेम काट रे से। ये जितने टोल बना रे से सब एक ते एक लड़ाकू से। ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से। ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से। ओ सौदा कर को मैं खुद नहीं तेरी मौत का सौदा ठारे से। अरे बोली टाइट पटे हुआ काम का सिस्टम बोता लारे से। खूंखार टाइप के बंदे से बंदूक दिखाता है बात करे। अरे इनके वर्गे घड़े कुत्तिया रखू सू मेरी लात ते। वे काटी भर के आवेंगे मखे उल्टे को नहीं जावेंगे। कोई बपठारा कोई पिस्टल दे किसे के हाथ में चाकू से। ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से। ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से। रहने पे मैं गिन रखे थे पढ़ते ना बदमाश मखा। मेरे एक बोल पे मार दे बंदा ऐसे से सब खास मखा। मैं जिन खासा के सर्कल में वो सर्कल ही तनखा जागा। हम कांच काट के धर जाएंगे तुम्हारी तरफ लखा जागा। कोई लफड़ा ना किते हो जावे हम मार के गोली सो जावे। जग जितड़ की सोचे थोड़ा छोरा क्या कर काबू में। ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो
चलावेगा जे दिक्कत होगी यारा ने भी साल मुआना आवेगा तेरी ठीक ना गुंडा करती रे हम रहते ना हम डरते रे तेरी देख चढ़ाई जल रे न्यू जड़ो लाल मिर्च का नाकू से ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से ये जितने भी से बैठे रे मेरी गेला गाड़ी में वो संत महात्मा को नी रे चंबल के डाकू से बिना म्यूजिक अरे थारी जिंदगी कटे बोझ में मारी मौज में कटरी से तू फोन पे गुंडा पाके थाई बशामी क्या ते फटरी से एक बात बता चल मित्र गोली मारू अब तेरे छितर देखे यार ते संगे भीतर तन्ने मरवा कहने से परिवार एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर बाहर याले पे शूटर बैठे भीतर ले पे बैठा यार हाथ चढ़ा के मुद्दा मार जा कांच काट के डर जा बाहर एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर अरे घेर खटोले पे तन्ने जब बूंदी डाला गोडांगे फिर तने बेरा लगे विकास रजाना सोदा के तेरी नस से करड़ाई असर ना दुआ करे ना दवाई लिख के ले पीजीआई करण ते नाट जगी तेरा उपचार एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर बाहर याले पे शूटर बैठे भीतर ले पे बैठा यार हाथ चढ़ा के मुद्दा मार जा कांच काट के डर जा बाहर एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर अरे तकती तकती पोत दी जागी सबकी को भी खोद दी जागी पिछले गेड़े छोड़ दिए थे इब कैसी धी मौत दी जागी करना वालिया डंडे लाते टापर के टापर खपवाते आंख भी कोने अमर कहलाते से कुंडा का यो सरदार एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर बाहर याले पे शूटर बैठे भीतर ले पे बैठा यार हाथ चढ़ा के मुद्दा मार जा कांच काट के डर जा बाहर एक खटोला जेल के भीतर एक खटोला जेल के बाहर बिना म्यूजिक कल टीवी ऊपर खबर सुनी कुछ गुंडे आगे दिल्ली में तोड़ फोड़ सी करके ठाडा उतमस ठागे दिल्ली में कोड़ थे वे जो पी के दारू को वाड़ तोड़ के थोड़ा के लो भरते हरियाणा के रे लो भरते हरियाणा के लो भरते हरियाणा के लो भरते हरियाणा के सीसीटीवी चेक करे वे शीशे फोड़ते हांडे थे आधी रात
से मारा माइंड डिफरेंट तू से छोरी इनोसेंट सोच समझ कला ये दिल यारा की गेलिया बनावा कैदियां की रेल सेकंडा में देवा पेल इसा खेल खेलिया करा हथियारा की गेलिया सा हम रात के शिकारी जाने दुनिया या सारी तू करिए ना मारे पे ट्रस्ट बावली रलाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली रलाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली शंभू जी की बुट्टी तू चली नहीं उठी चल काफिला मारा न लैन गाड़िया की टूटी तू से हुसैन की रानी हम रखा बंदे खानी बंदे ठोकने में आए सदा फर्स्ट बावली रे लाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली रे लाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली भाईचारा रखा कदे राखी ना मासूक कांड इसी ढाला करा मारे मिले ना सबूत तू से पढ़ी लिखी छोरी मेरे पता बोली होरी भारी खेल रह के हो जाता न कष्ट बावली रलाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली रलाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावली हाथ में गलोक पिस्तौल रखू कोक जो हवाबाजी ले रहे थे यारा ने दिए ठोक कर सोने वाले एमपी ने चलाए हथियार प्यार प्यूर में ना बढ़िया इंटरेस्ट बावड़ी लाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावड़ी रे लाया खोपड़ी पे सुन तेरे यार ने समान फेर कर दिया असला बरस्ट बावड़ी ओ डाइट तेरी का राज बता क्यों मारा खून उबाला रे पानीपत में फैर तेरा गुंजा पूरा अम्बाड़ा रे ओ डाइट तेरी का राज बता क्यों मारा खून उबाला रे पानीपत में फैर तेरा गुंजा पूरा अम्बाड़ा रे रख फूके कैशियर ले रहा है शीसी कुर्सी करे फुनकारी है ना चलदा तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है ना चलता तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है हो खून में पंप या करे दिलेरी न मिलती किते बाजारा में सोया की रे बात छोड़ तू ढूंढ के दिखा हजारा में खून में पंप या करे दिलेरी न मिलती किते बाजारा में सोया की रे बात छोड़ तू ढूंढ के दिखा हजारा में रे गौतम जानी अब भरी पड़ी जनू लीला फोड़ सन 88 का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का कित करना हौसला यूज गोरी कित करना यूज गंडासी का पुलिस तैनात रवे ना मरण मरण का डरता तू के जग जीतन की तैयारी है ना चलदा तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है ना चलदा तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है रे छोटा तो मेरे मटर केस और 40 केस फरारी के तेरे यार ने पड़े फिल्टर महकमे सरकारी के शहरी पपलू के जाने रे स्वाद ये देसी लासी का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का कित करना हौसला यूज गोरी कित करना यूज गंडासी का Acting like a stupid hoe, you're lost shit, ain't gonna be my girl. Stop jumping in my ride, looking like your money, think a pedicure and on a richer man. आगे पाछे रवे मीडिया तू इतना चर्चित चेहरा है ओ सुना तेरा इतिहास मने
गहरा है रे उड़ती उड़ती खबर सुनी तेरी एनकाउंटर की तैयारी है ना चलदा तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है ना चलदा तेरा बिजनेस कोई ना जॉब तेरी सरकारी है अखबार का पहला पेज देख तू यार का फोटो पावेगा शेर यो भूखा मर जावे पर कदे घास ना खावेगा शेर यो भूखा मर जाएगा पर कदे घास ना खावेगा मुकेश गाजी काम करे जो काम नहीं वो आसी का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का तेरे यार ने खोला सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का मेरे यार ने खोलिया सेंटर ट्यूशन दे बदमाशी का ओ तू क्यों ना करे आशिकी तेरा भेद बता देना है तेरे किसकी बड़ी रीत ने ठाटी सेध बता देना है हम गुंडे सहरे सुन ले सब तै सारी नहीं बतांदे हम नाड़ तोड़ के लावा तोड़ के फूल नहीं लांदे